तो पशुपालक भाइयों नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। गोविंद राजपूत डेयरी फार्म की वीडियो लेकर आए हैं। मात्र 3 गाय बची हुई हैं सेल होने के लिए, बाकी सारी गाय सेल हो गई हैं। अभी हम आपको दिखाते हैं कितनी गाय फार्म पर आई थी, और जैसे जैसे जो गाय सेल हुई है हम उनका पशुपालक भाइयों का और गायों का पूरा डिटेल आपको बाद में बताएंगे, दिखाएंगे कौन गाय क्या क्वालिटी है और कितने रेट में सेल हुई है, और किसान भाई से मिलाएंगे, उनका अनुभव भी आपको लेकर हम बताएंगे। तो 3 गाय सिर्फ बची हैं और कितनी गाय आई थी टोटल, ये हम गोविंद भाई से जानकारी लेते हैं। तो देर न करते हुए सीधे चलिए उनसे मिलाते हैं। और गोविंद भैया नमस्कार। नमस्कार भैया, सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं जो इतने ठंडी के टाइम आप हमारे यहाँ पधारे। थैंक यू। और इसके बाद जितने भी पशुपालक भाई हमारी डेयरी फार्म का वीडियो देखते हैं उनका हम बहुत ही अपने दिल से उनका स्वागत करते हैं। जो हमारा वीडियो देख रहे हैं, आपको एक से बढ़ के एक गाय मिला रहे हैं। सबसे पहले हम अपने जितने भी यूट्यूबर भाई हैं, जो वीडियो देखने वाले भाई हैं, हम उनका अपने डेयरी फार्म की तरफ से उनका हार्दिक स्वागत करते हैं। और दूसरी बात आपको हम बता दें, आज तारीख है 19 और दिन है सोमवार और 2026 का वीडियो ये देख सकते हैं। और हमारे पास 25 गाय थी, जिसमें से हमने ये 3 गाय बचा के रखी, बाकी सारी गाय सेल हो चुकी है। 22 गाय सेल हुई है। हाँ, 22 गाय बराबर सेल हुई हमारी डेयरी फार्म से। और बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छी पशुपालक भाई गाय लेकर के गए। बाकी जानकारी हमारे पशुपालक भाई भी देंगे। रही बात आपको दूध और क्वालिटी की बताने की, हमारे पशुपालक भाई सब आपको बताएंगे जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं। एक छोटी सी कमेंट करके जरूर बताएं कैसा लगा वीडियो, और कैसा है रेट तो अभी देखिए पशुपालक भाई थोड़ा हाई चल रहा है, क्योंकि हमारे आगे भी मजबूरी है कि ठंडी का टाइम है, सभी डेयरी फार्म वाले गाय स्टार्टिंग कर रहे हैं भरना, तो इसकी वजह से अभी हमारे पास लमसम 50,000 से स्टार्टिंग है। जब गर्मी आ जाएगी तो थोड़ा रेट हम भी डाउन कर देंगे। आप हर एक डेयरी फार्म पे तब पहले तो सोमवार को बेचते थे, आप तो 2-3 गाड़ी, अब तो हफ्ते हमारे पास सोमवार और बुधवार और शुक्रवार हफ्ते में 3 दिन बराबर गाड़ी आ रही है। और एक से बढ़ के एक गाय आपको उचित रेट में हमारी डेयरी फार्म पे मिल जाएगी। अगर सोमवार को 2 गाड़ी गाय और बुधवार को 1 गाड़ी, शुक्रवार को 1 गाड़ी। हाँ, ऐसे आ रही है। जी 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 जी। और सारी गाय लगभग सेल होते, सारी गाय सेल हो चुकी है। आप सुबह का वीडियो दिखाएंगे, पूरा डेयरी फार्म गचागच भरा हुआ था। अभी मात्र 3 गाय दिखा दीजिए। जगह नहीं थी, सही बात है, बांधने की जगह नहीं थी। अभी 2-3 गाय हमारे यहाँ रुके हैं, जो कि 2-3 लोग गाय लेने के लिए रुके हैं, जो कि कल वाली गाड़ी आएगी। गाड़ी आ रही रास्ते में है। अच्छा, तो उनको हम गाय कल अच्छी बड़ी गाय उनको चाहिए। तो चलिए अपने पास जो गाय है भैया ना, इनको बता दीजिए। ये गाय हमारे पास ये देखिए बलराम भैया, बहुत ही प्यारी ब्रीड की गाय है और अभी प्रेग्नेंट है, 8 से 10 दिन लेगी बच्चा देने में। बहुत ही भारी वर्कम्प की गाय है और बड़ी ही शांत स्वभाव की गाय है। ये देख कच्ची है अभी। हाँ, 8 से 10 दिन लेगी बच्चा देने में, क्योंकि गाड़ी से आई है, इसकी वजह से अभी अडर सुखा ले गई है। बिल्कुल, ये देखिए बहुत बढ़िया। और गाय के अगर दूध की बात की जाए 16-17 किलो दूध देने की क्षमता है। और गाय के अगर रेट की बात की जाए, इसका रेट मांगने 75,000 रुपए है। अच्छा, बिल्कुल फाइनल 70,000 रुपए लग जाएगा। आने पे और भी मान सम्मान किया जाएगा हमारी डेयरी फार्म पे। अच्छा, आने पे और भी मान सम्मान किया जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया भैया, ठीक है। और एक बहुत ही भारी वर्कम्प की गाय दिखा रहे हैं बलराम भैया हम। इससे भी बड़ी गाय। हाँ, इससे भी बड़ी गाय, इससे भी बड़ा अडर गाय। ये सींग वाली गाय, ये देखिए घोचे सींग की गाय। बहुत ही लोग कमेंट करते हैं कि गोविंद भैया आप हमको इस प्रकार की गाय ला करके दे दीजिए। ये देखिए, बिल्कुल बहुत ही लकी गाय है बलराम भैया, बहुत बढ़िया। और ऑर्डर बहुत बड़ा बनाई हुई। टाइम क्या लेगी अभी भैया? टाइम की अगर बात की जाए 8 से 10 दिन लेगी बलराम भैया। 8 से 10 दिन जी। और बड़ी ही शांत गाय है, ये देखिए आप। अरे गजब, बहुत बढ़िया। ये देखिए आप, 8 से 10 दिन लेगी जी। दूध थोड़ा तो बहुत करेगी। बढ़ा दे नहीं, गैया वाले ने 24 लीटर दूध बताया, लेकिन हम जिसको भी देंगे मात्र 20 किलो दूध बता के देंगे। 20 किलो जी। फुल हाइट वेट की गाय है बलराम भैया। बिल्कुल, बहुत बढ़िया गाय। आइए, 20 किलो दूध पे आप बोल करके देंगे पशुपालक भाई को। बहुत बढ़िया, बेहतरीन गाय, अच्छी गाय है जितने में है। इसका क्या कीमत रखे हैं भैया? कीमत की अगर बात की जाए, इसका रेट मांगने तो 90,000 रुपए बिल्कुल फाइनल मात्र 85,000 रुपए में मिल जाएगी। अगर आपका वीडियो देख करके कोई आता, मात्र 80,000 रुपए में एक गाय हमारी डेयरी फार्म पे मिलेगी। 80,000
जी। रही बात दूध की, अगर आपको हम 20 लीटर इसके वजह से बता के दे रहे हैं, जो पशुपालक भाई गाय लेकर के गए वो खुद बता रहे हैं कि 15 लीटर बताया था, 21 लीटर मिला है। तो अगर ये 2 लीटर एक्स्ट्रा देगी तो आप 90 और 95 कहीं लगाने की जरूरत नहीं है। एक बार सेवा का मौका दे। हरियाणा पंजाब से भी ज्यादा अच्छी गाय आपको हम अपने डेयरी फार्म उत्तर प्रदेश कानपुर में आपको प्रोवाइड कराएंगे, एक से बढ़ के एक गाय। सही है, ठीक है। गाय हमारे पास साहीवाल में है। साहीवाल बल्लम भैया आज बहुत ही सारी 4-5 गाय हम साहीवाल में लाए थे। साहीवाल पे भी काम लगातार चल रहा है हमारा। हाँ। और गाय साहीवाल सेल भी हो रही है। कानपुर शहर है तो शहर में साहीवाल की मांग ज्यादा चलती है। सही बात, हमने ये अनुभव किया, यहाँ आके देखा। जी जी जी। साहीवाल की काफी डिमांड है और हम हर हफ्ते 2-4 गाय लाते हैं। हाँ। फिलहाल हमारा काम देखिए बल्लम भैया, आज से नहीं शायद 7-8 सालों से जब से हमने यूट्यूब पे आए हैं तब से हमारा काम है सिर्फ क्रॉस ब्रीड का। बिल्कुल। उसी के नाम से हमारा वीडियो देखा जाता है, उसी के काम से काम चलता है। हमारे पास जितनी भी डेयरी फार्म वाले पशुपालक भाई हैं वो ही आप हमारे पास आते हैं, क्योंकि हमारे पास गाय जो मिलेगी आपको दूध की और अच्छी नस्ल की गाय मिलेगी। बिल्कुल सही। बाकी साहीवाल हम बहुत कम गाय लाते हैं, लेकिन डिमांड के ऊपर रहता है। जब डिमांड रहती है पशुपालक भाइयों की तो साहीवाल हम लाते हैं। ये गाय प्रेग्नेंट है, 7-8 दिन लेगी बच्चा देने में। अच्छा, और दांतों में 4 है। ये गाय ब्याई होती तो ये भी सेल हो गई होती। हाँ ब्याई होती तो जितनी गाय ब्याई थी सब हाँ सब सेल हो गई। बिल्कुल सही बात। किस्मत की बात थी बलराम भैया। हाँ। देखिए बनी को सब होते, बिगड़ने का कोई साथ नहीं देता है। सही है। तो बात आपको बताएं, आज हमारे पास कम से कम 8-9 गाय भी अच्छा दिया था। हाँ। तो सभी गाय ने बछिया दिया था। अरे क्या बात है। तो बहुत से पशुपालक भाई तो हमारे पास इसके वजह से आते हैं कि हमारे पास बछिया वाली गाय अधिकतर मिलती है। सही बात है। शुरू में आपने जब शुरू किया था हमने देखा कि आप बछिया वाली गाय ज्यादा लाते थे। जी, अभी भी बछिया हमारे यहाँ अगर बच्चा देती है तो बछिया ही गाय बच्चा देती है। लोग कहते बछिया वाली गाय चाहिए तो गोविंद के पास चलिए। जी हाँ सही बात है। तो ठीक है, ये क्या दूध निकाल देगी? दूध की अगर बात की जाए तो ये देखिए साहीवाल बताने को आदमी 18 लीटर 20 लीटर 21 लीटर बता देता है, लेकिन ये गाय 12 लीटर दूध देती है। और 12 लीटर हम बता के देंगे, लेकिन हम जिसको भी देंगे मात्र 10 किलो बता के देंगे। और रही बात रेट की, मात्र 60,000 रुपए में गाय हमारी डेयरी फार्म पे मिलेगी। 60,000 जी। और हमारा डेयरी फार्म उत्तर प्रदेश। तो पशुपालक भाइयों देखिए, गोविंद राज फूड डेयरी फार्म से 2 गाय सेल हुई है। पहले इन्होंने एक लिया, सॉरी, ये भैया ने एक गाय खरीदा है। और हम यहीं से दिखाते हैं, पहले गोविंद भाई से मिलाएंगे और उसके बाद हम जानकारी लेते हैं पशुपालक भाई से। तो गोविंद भैया। जी भैया। ये गाय सेल किया आपने? जी जी। कहाँ के लिए सेल किया है? ये हमारी जा रही रामा देवी के आगे रूमा पड़ता है, वहीं के लिए। अच्छा जी जी जी। वो बहुत गाय की क्या क्वालिटी है? गाय का बच्चा किया? दोबारा बच्चा दिया, इसने बछड़े से बच्चा दिया। आज से 3 दिन हुआ बच्चा दिया। 3 दिन हुआ है। थन तो बहुत बेजोड़ बनाई हुई है, बहुत बढ़िया ऑर्डर है। दूध की क्या क्वालिटी होगी? क्या दूध की अगर बात की जाए तो 15-16 किलो दूध करना चाहिए बल्लाम भैया। 15-16 किलो ये भैया ने खरीदा है? जी। अच्छा भाई नमस्कार। बढ़िया है। अपना एड्रेस प्रॉपर बताइए, कहाँ से आए हैं? रूमा। हाँ। रूमा टोरी घाट मोड़। हाँ। पड़ता है खुजोपुर। अच्छा, पहली बार इनसे भैया से गाय ले रहे हैं? हाँ, गोविंद से? पहली है। अच्छा, तो कैसा लगा यहाँ आके आपको? अच्छा लगा। बढ़िया लगा। गोविंद का व्यवहार, बातचीत बहुत अच्छा लगा। तो गाय आपके अनुभव से क्या दूध निकाल देगी? लगभग कोई 15-14 के बीच में। 14-15? हाँ, 14-15। ठीक है। कितना रुपया दिया आपने? उनको 70,000 का दिया। 70,000? सही से एकदम बताना। हाँ, कितना? 70,000 रुपया। गाय ठीक है? रेट जो आपने दिया ठीक है? 70,000 दिया। ठीक है। कुछ महंगी तो नहीं पड़ी? अब जो महंगी पड़ी अब क्या बताए। इनको यहीं पे नफा मिल रहा है 1,000-2,000। अच्छा। एक लोग दे। हाँ अभी आए थे, हमारे सामने ही बात हो रही थी, कुछ लोग कह रहे थे कि हमसे थोड़ा और ले लो। तो इस तरह से ये गाय सेल हुई है। और उसके बाद आगे भी गाय है, सेल हुई है, इसको भी बुला रहे हैं। हाँ, वो पशुपालक भाई है नहीं, थोड़ा सा जान लेते हैं गोविंद भैया से। तो इसके बारे में क्या क्वालिटी? ललितपुर जा रहे गब्बर भैया के यहाँ पे। बलराम भैया हमारी कम से कम महीने में 2 गाड़ी गाय उनके यहाँ जाती हैं। ये दादा आए उनके, जिन्होंने गैया लिया वो तो नहीं, लेकिन दादा वहीं से आए, इनसे जरा जानकारी। अच्छा। आइए दादा जरा। अच्छा, थानों में मिल्क वेन इतनी मोटी मैं पहली बार देख रहा हूँ इस तरह से। अच्छा, ब्याई क्या है? बछड़ी ब्याई। अरे वाह, कब ब्याई? ये दादा इनके गाँव में। दादाजी नमस्कार। नमस्कार। ठीक है? बहुत बढ़िया।
ठंडी लग रही है। हाँ ठंडी तो लग ही गई है, ठंडी में आए हैं तो सर्दी तो लग हाँ ठंडी है। हाँ। ठीक है, तो ये गैया आपने खरीदा कितने में खरीदा है? ये 78,000 में, 78,000 में। 78,000 में। क्या दूध निकाल देगी आपके अंदाज से? अपने अंदाज से 20 से ऊपर देना चाहिए। 20 के ऊपर देना चाहिए। ठीक। ले गए हम इनसे, हाँ तो जो इन्हें बताया हाँ। 1-2 लीटर बाढ़ में दिया एक्स्ट्रा। अच्छा। हाँ। अभी तक कोई कम नहीं निकला है दूध। हाँ बहुत बड़ा ऑर्डर बनाई हुई है, मतलब जितनी गाय दिए हैं किसी में कम नहीं हुआ। कितनी गाय लेकर के गए? इतने कोई गाय कोई अनगिनती कोई गिनती नहीं है। हम लोग हमेशा हाँ। अब एक माह में हम तीसरी बार आए हैं अभी। एक माह महीने तीसरी में। बार? हाँ तीसरी बार। अच्छा, और अब की कितनी गाय ले जाएंगे? अब की बार भी वो तो गाय आई नहीं है उतरी। हाँ। अपन को बड़ी दूध वाली चाहिए। अच्छा, बड़ी दूध वाली चाहिए थी। ना तब 2-3-4 गाय अभी भी ले जाते हैं। अच्छा। हाँ। ये 3 गाय अभी ले जा रहे हैं। ठीक है, 3 ले जा रहे हैं। 3 गाय। हाँ, और बाकी तो अभी अगले हफ्ते आए थे तो पूरी गाड़ी लेकर के गए थे 12 गाय। 12 गाय। अरे वाह, क्या बात। सब गाय एक से बढ़ के एक दूध वाली निकलेगा। ठीक है, सबसे नंबर 1 की गाय हम लोग ही छोड़ते, पूछो इनसे डेयरी से पहली गाय। सबसे नंबर 1 की गाय भी लेते बड़ी हैं। होती तो बड़ी ले जाते। और बड़ी ले जाते। तो गोविंद भैया बड़ी गाय लाओ यार। हाँ, बड़ी गाय लाएंगे। बड़ी गाय लाओ। तो इस तरह से देखिए, बछड़ी ब्याई हुई है, गाय बढ़िया है, सिर्फ थोड़ी सी दुबली है लेकिन क्वालिटी में जबरदस्त है। तो ऐसी गाय लेने के लिए आइए गोविंद राजपूत डेयरी फार्म पर, बिठूर कानपुर में। तो एक गाय और सेल हुई है, देख सकते हैं। ये भैया 4 गाय पहले ले जा चुके हैं। क्या ब्याई भैया? बछड़ा। बछड़ा ब्याई। कब बच्चा किया? हो गए 5-6 दिन हुआ है। ये 4 गाय पहले ले जा चुके हैं। अच्छा भैया जी, नमस्कार। कहाँ से हैं भैया? जी मैं कन्नौज से हूँ। कन्नौज तिवारी है। अच्छा। मैं पिछली बार जो है यहाँ से लगभग 3 गाय ले जा चुका हूँ। 3 गाय ले गए हैं पहले। ये 4थी गाय है। कैसी निकली वो जो गाय ले गाय गए? बहुत अच्छी निकली। अच्छा। भैया ने बताया कि 17 लीटर दूध देगी, उसने मेरे यहाँ जाके 21 लीटर दूध दिया। 21 लीटर? 5 लीटर दूध इसी ज्यादा। बात से हम बार-बार प्रभावित होकर बार-बार यहाँ आ रहे हैं। अच्छा। 21 लीटर दूध दे मैं देंगे। बहुत इंस्पायर हूँ। हाँ, इनसे मतलब जो बताते हैं सही बताते हैं। हाँ, साफ सुथरी बात है इनका। साफ-सुथरी बात है। अच्छा, थोड़ा सा गाय इधर घूम जाइए। बलराम भैया एक बात कान, अगर गाय ब्रीड है, हाँ। नस्ल है, तो दूध कहीं ले करके नहीं जाएगी। नहीं जाएगी। एबीएस की गाय थी, भाई को दिया था 15 लीटर। हम लोग आंकड़ा लगा रहे थे, ये लोग के भले 12-13 का आंकड़ा लगावे, हाँ। लेकिन वो 21 लीटर दूध दे रहे, इससे खुशी की का बात। भैया के पीछे हम लोग बढ़ाई कर रहे थे। ये गाय कितने में खरीदा है? ये गाय, हाँ वही बताओ जो खरीदा है आपने। हमने जो है 71,000 की खरीदी। 71,000 में। हाँ, गाय देखिए, थन बाट देखिए, बछड़ा ब्याई अगर बछिया होती तो गजब की होती। और इसका भी ऑर्डर क्वालिटी, और चाहे मशीन से वाला हुआ थन है। हाँ, मशीन वाला। हटो इधर आओ बलराम भैया, इधर आओ। थन बाट चेक किया आपने इसका? अभी नहीं बाकी बिल्कुल सही है। चेक कर लिया? सीधी गाय है बहुत। ये बिल्कुल देखिए, कंप्लीट ऑर्डर है बलराम भैया। बिल्कुल ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद भैया। इस तरह से रहा पशुपालक भाई, काफ़ी गाय सेल हुई है, हम सबको दिखाएंगे बारी बारी से कितने में सेल हुई है। मांगने का, लेन देन करने का अलग बात होता है, मांगने का अलग होता है। तो इससे दिखाने से ये पता चल जाता है कि गाय कितने में सेल हुई है। और हमारे जो भी पशुपालक भाई हैं, अगर लेना चाहते हैं तो आइए गोविंद राजपूत डेयरी फार्म पर। अच्छी गाय आपको मिलेंगी, उचित रेट में मिलेंगी। तो पशुपालक भाइयों देखिए, 2 गाय और सेल हुई है गोविंद राजपूत डेयरी फार्म से, साहिवाल और एक साहिवाल गिर क्रॉस है जी। तो गोविंद भैया थोड़ा गाय के बारे में पहले जानकारी दे दीजिए। ये दोनों गाय बहुत अच्छी है, जो कि आज रात में ही बच्चा दिया। ये गाय बछड़े से बच्चा दिया, वो वाली बछिया से बच्चा दिया। अच्छा, अगर दूध की बात करें तो क्या दूध करेंगे? की बात की जाए तो हमारा आंकड़ा है 15-15 किलो दूध देना चाहिए वैसे। अच्छा, जी। कहाँ के लिए सेल हुई हैं? ये तो भैया से मिलाएंगे, भैया ये बात करेंगे। आइए दादा जरा। हाँ, नमस्कार चाचा जी। भैया नमस्कार। कहाँ से आए हैं बताइए? चिलौला सरोसी। तो उन्नाव। उन्नाव से। हाँ। पहली बार इनसे गाय ले रहे हैं कि लिए थे पहले? नहीं, पहली बार ले रहे हैं। पहली बार ले रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो इनका बातचीत व्यवहार कैसा लगा पहले? अब व्यवहार अच्छा ना होता तो बातें ही नहीं होती। बातें नहीं होती। और गाय कैसी हैं? गाय ठीक है। दोनों गाय ठीक हैं। तो कितना रुपया दिया दोनों गाय का? 1,41,000। कितना? 1,41,000। 1,41,000। अच्छा, 70-71 में।
तो गाय देख सकते हैं बहुत बढ़िया है। 70 हज़ार रुपये 71 हज़ार रुपये में सेल हुई है। क्या भी है ये गोविंद भैया? एक बछिया भी है, एक बछड़ा भी आई, बहुत ही प्यारी ब्रीड की गाय। तो चाचा जी क्या दूध निकाल देगी आपके अनुमान से? हमारे अंदाज से 25 किलो दोनों के नीचे निकलना चाहिए। दोनों के नीचे 25 किलो, सही अंदाज है आपका। तो भविष्य में अगर बढ़िया निकल गया दूध दे देगी तो फिर आएंगे? बिल्कुल आएंगे। तो इस तरह से पशुपालक भाइयों देखिए। तो ठीक है चाचा जी, धन्यवाद। तो पशुपालक भाई ऐसी गाय हमारी गई है, बहुत सारी गाय गई सरोसी। हाँ हाँ, उस गांव में कम से कम 15-20 गाय हमारी एक साथ गई है। ऐसी गाय लेने के लिए आइए गोविंद राजपूत डेयरी फार्म पर। तो पशुपालक भाई 3 गाय और सेल हुई है, हम इनके बारे में जानकारी देंगे। उससे पहले हम गोविंद भैया से हर गाय के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो गोविंद भाई पहले गाय के बारे ये में वाली बल्लाम भैया गाभिन गैया है। हाँ। बहुत ही प्यारी फुल हाइट वेट की गाय है, अच्छी ब्रीड की गाय है। ये हमारे यहाँ से भैया ने लिया है। इनके पास कम से कम 100 का 150 गाय का हमारा टारगेट है। अच्छा और भगवान ने चाहा तो ये टारगेट पूरा ही करके हम मानेंगे। अच्छा, इस गाय के बारे में बताओ। ये गाय हमारे पास आयर सायर नस्ल में सींग वाली गाय है। हाँ। और जो कि बछड़े से बच्चा दिया। गाय का आर्डर क्वालिटी दिखा दीजिए। पूरे आर्डर में मिल्क वैन लगाए बल्लाम में, बहुत ही प्यारी मिल्क वैन। थोड़ा सा बढ़ा के हम दिखा रहे हैं, ये देखिए पूरे आर्डर में मिल्क वैन, भारी मिल्क वैन लगाए। बहुत बढ़िया गाय है, बहुत अच्छी कदकाठी बनावट से, सिर्फ सींग है। और सींग होने से थोड़ा सा बताते हैं लोग कि बीमारी समस्या कोई नहीं आती है। तो फिलहाल गाय अच्छी है, बछड़ा भी आई हुई है। और दूध की अगर हम बात करें तो गोविंद भाई क्या दूध निकाल देगी? दूध बल्लाम में 20 किलो दूध आराम से करना चाहिए। 20 किलो, जी ठीक है। एक गाय ये है अपनी? हाँ, वो 20 से हुई है। अच्छा, ये दिखा दीजिए। हाँ, बहुत 20 किलो बल्लाम में न दिया तो क्या दिया इस नस्ल में? बिल्कुल सही बात, मिल्क वैन देखो भी ले गैया की, गजब। ठीक है। और एक गाय ये वाली गाय बछिया भी से भी आई। इसी साथ में भी की है। हाँ, बछिया काले बाट में बछड़ी ब्याई हुई गाय, थन बाट देख सकते हैं, बहुत ही क्रॉस ब्रीड है, क्रॉस में अच्छी गाय ये भी पेवर है। क्रॉस है। ये क्या दूध निकाल देगी ये लगभग? वाली बल्लाम भैया लमसम 17-18 किलो ये भी देना चाहिए। 17-18 किलो। ये क्रॉस है क्योंकि साहिवाल में 1-8 किलो कमी बता के देते हैं। सही। जब ज्यादा देगी तो पशुपालक भाई हमारे पास दोबारा फिर आएंगे। दोबारा फिर आएंगे। और जो ये काम चल रहा है सभी पशुपालक भाइयों का आशीर्वाद है। और जो हम दूध कम बता रहे हैं, हमें लगता है कि उसी की देन है जो आज डेयरी फार्म पे भीड़ लग रही है। बिल्कुल सही बात। आइए मिलाते हैं भैया से। और हाँ, तो भैया जी नमस्कार। कहाँ से हैं आप? हम घाटमपुर से आए। घाटमपुर से। गोविंद भैया बता रहे हैं टारगेट बहुत लंबा आपने इनको दे दिया है। लंबा का इनको बताया था कि बात ये लोकल के हाँ लोकल की वजह से कहा कहते हैं कि ये आसानी का कहते हैं, कोई समस्या भी होगी हाँ। तो बैठने का कहते चले आएंगे, 45 मिनट की रास्ता सही है, बिल्कुल सही बात है। लोकल से लेंगे तो यही फ़ायदा होगा कि आप कोई समस्या आती है तो आप आ सकते हैं, इनको बुला सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो जो गाय ये तीनों खरीदा आपने कितने रेट में लिया है? अब एक गाय 2 इनकी 75 की, एक 80 की है। एक 80 की है, 2 75 की है। गाय तीनों ठीक हैं लगभग। और जो गाय ले गए आप यहाँ से वो कैसी हैं? वो भी अच्छी हैं, तीनों भी आ गई हैं। तीनों भी आ गई। अच्छा, दूध कर रही हैं? हाँ, दूध अब आना शुरू हो अभी तो थोड़ा पूरा दूध आया नहीं होगा। हाँ, 10 अभी दिन तो कितना आ लेता गया? है। गया। मान लो कि 15 प्लस होगा अगर देखा जाए दोनों का टाइम का। अच्छा, तो ठीक है, धन्यवाद। आप ऐसे प्यार बनाए रखिए गोविंद भैया, तो आपको गाय देंगे ही। तो इस तरह से है पशुपालक भाइयों। और ऐसी गाय डेयरी फार्म पर हम बल्ला में यह कहना चाहते हैं अपने पशुपालक भाइयों को, अगर एक बार सेवा का मौका जरूर देंगे आप लोग तो 100 बढ़ के एक गाय हमारी डेयरी फार्म पे आपको उचित रेट में मिलेगी। हमारा डेयरी फार्म उत्तर प्रदेश के कानपुर बिठूर में, बिठूर से चौबेपुर रोड पे मात्र 2 किलोमीटर दूरी पे है। हर एक ब्रीड, हर एक नस्ल की VIP से VIP गाय आज हमारी डेयरी फार्म पे आई थी, जो कि भाई ने लिया और भी हमारे पशुपालक भाई लेकर के जा रहे हैं। बहुत दूर दूर तक गाय हमारी सेल होकर के जा रही है। ऐसा नहीं है कि आप लोकल में ही हैं, आप जहां भी ले जाएंगे वहां तक हमारा प्यार और आशीर्वाद और आपके साथ हमारा फोन नंबर रहेगा। आप लोगों से बराबर बात रहेगी। ये नहीं कि आपको गाय दे दिया तो फोन नहीं उठाएंगे, ये सब गलत बात है। आपको जो बताएंगे वो क्लियर रहेगा, जो क्वालिटी बताएंगे वो बिल्कुल क्लियर रहेगी। देखिए, गाय लेना और बेचना एक अलग की बात है।
वो एक अलग का विषय सही है। जो हमारे पशुपालक भाई बहुत दूर दूर से आ रहे हैं वो एक आशीर्वाद हमको दे रहे हैं। अभी हमने सोमवार और बुधवार और शुक्रवार 3 दिन गाय बेचना जारी कर दिया है। हफ्ते में 3 दिन गाड़ी आ रही है और लगातार गाय सेल हो रही हैं। अभी 17-18 गाय हमारे पास सेल हो चुकी हैं। और तो पशुपालक भाइयों देखिए लगातार गाय सेल हो रही हैं गोविंद राजपूत डेयरी फार्म से। और जो भी पशुपालक भाई अगर लेना चाहते हैं तो आ जाइए जल्दी से जल्दी। ये 2 गाय सेल हुई है, कहाँ के लिए सेल हुई है गोविंद भैया बताएंगे, और इनकी गाय की क्या क्वालिटी है गोविंद भाई ये बताइए। वाली एचएफ जर्सी में है, वो वाली श्यामा नस्ल में है, वो वाली बछड़ा भी आई, ये वाली बछिया भी आई। बच्चिया भी आई। बहुत ही प्यारी ब्रीड की गाय, मुंडी उंडी चेक कर लीजिए बलराम भैया। बढ़िया, हाँ। और अच्छी ब्रीड की पतले घींच की गाय है। हाँ। और इन्होंने मालूम मैं एक बात आपको बता दी कि आज रात में ये बच्चा दिया, आज रात में गाड़ी आई, आज ही रात में बच्चा दिया। और दोनों गाय संतुष्ट, आमर सामर सब डाल के सफाए और दादा आ गए ले करके जा रहे हैं। अच्छा। आ जाइए जरा बाबा। ठीक है माइक हाथ में ले लो। हाँ ले रहा हूँ बस। नमस्कार चाचा जी। नमस्कार। नमस्कार। कहाँ से हैं आप? लूरा से। अच्छा, इनसे पहली बार गाय ले रहे हैं? हाँ, पहली बार ले रहे हैं। गाय बढ़िया है दोनों? बढ़िया है। इनका बातचीत व्यवहार कैसा है? अच्छा है, बढ़िया है। बढ़िया है। अच्छा, आप गाय पहले से रखे हैं? हाँ, तो आपके अनुमान से क्या दूध निकाल देगी ये पीछे वाली गाय अपनी? ये वाली 15-16 लीटर। 15-16 लीटर। और ये वाली गाय क्या कर देगी? ये भी लमसम ऐसा निकालेगी। सेम वही करेगी लगभग। अच्छा, मेन बात आती है रुपया कितना दिया आपने इनको? रुपया हाँ, कितने में खरीदा गाय दोनों? ये खरीदा 1,52 में। 1,52,000 में। गोविंद भैया हाँ, सही सही है? है। हाँ, हाँ सही है। तो 1,52,000 में दोनों गाय सेल किया है। और दूध की अगर बात की जाए तो 15-16 लीटर 18 तक ज्यादा जाएगी। देंगी। ज़्यादा देगी। कितना करेगी? 15 मान के ले जा रहे, जब 20-20 किलो दूध देता दोबारा हमारे पास आए। अच्छा, हाँ 20 किलो दूध करेगी लगभग। हाँ। तो ठीक है चाचा जी, नमस्कार। तो ऐसे ही प्यार बनाए रखिए गोविंद पर, और आप लोग आते रहिए। पशुपालक भाइयों ऐसी गाय खरीदने के लिए आइए गोविंद राजपूत डेयरी फार्म पर। और हमेशा गाय आती हैं सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, 3 दिन गाय आ रही हैं, लगातार आ रही हैं। तो जो भी तो पशुपालक भाइयों एक और गाय सेल हुई गोविंद राजपूत डेयरी फार्म से। गाय की क्वालिटी देख लीजिए और ब्याई हुई है। कंप्लीटेड है, बछड़े से भी आई है। बछड़े से? हाँ बहुत ही प्यारी नस्ल है बल्ला में। अभी 2 दांत है। 2 दांत में? जी जी जी। एकदम नई गाय। हाँ अच्छा, किसको दिया आपने? ये दादा को दिया। अच्छा, आपको? अच्छा, नमस्कार। नमस्कार भाई। कहाँ से हैं? रसूलाबाद से। रसूलाबाद। तो गाय कितने में खरीदा? 62,000 रुपये। 62,000। क्या दूध निकालेगी आपके अनुमान से? अनुमान से यह है 15-16 किलो दूध। 15-16 किलो। अच्छा, और इनसे पहले गाय लिए हैं कि नहीं? नहीं, पहली बार आए। पहली बार। तो कैसा लगा इनसे मिलके बातचीत व्यवहार? बढ़िया व्यवहार गोविंद। बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया व्यवहार। इनसे गाय खरीदने लायक है? हाँ, क्यों नहीं, बढ़िया व्यवहार, बढ़िया बातचीत करते हैं ना। हराड बढ़िया- वराड? हैं? हराड वराड तो नहीं, करते? वो नहीं बात करते। जिम्मेदारी से देते हैं ना। जिम्मेदारी से। जिम्मेदारी से। बहुत बढ़िया। तो देखिए क्या अनुमान है दूध कितना निकाल देगी? 15-16 किलो से नीचे नहीं, ऊपर जाएगी। 15-16 किलो। गोविंद भैया थोड़ा इधर। बल्ला में नस्ल वाली हो तुम वो जान सको तो। हाँ। वो तो तुम खुद बोल देते हो, जब हम ज्यादा दूध बताते तो आप खुद कहते हो कि गोविंद इतना नहीं देगी। इतना नहीं देगी, हम तो बोल देंगे भाई। हाँ चाहे जिसके वीडियो हम आप यही बोल देते हो हम, लेकिन आप हमारे पास कभी ये नहीं बोले होंगे क्योंकि हम पहले से दूध कम बताते हैं। पहले से कम बताते। और किसान भाई आकर बोलते भी हैं यहाँ कि 15 लीटर बोले थे 21 लीटर दूध कर रही है। सही बात है। हाँ, सही बात है। तो ठीक है, बहुत बढ़िया आपने गाय खरीदा। अच्छी गाय है और अच्छा दूध करे, यही हम भी चाहते हैं। क्या भी आई भैया? बछड़ा भी है। बछड़ा? अरे बछड़ी होती तो क्या क्वालिटी तो क्वालिटी हो जाती है ना। हाँ, हाँ गजब की बछड़ी है। देख सकते हैं पशुपालक भाई। वही तो साहब अल्लाह में दाने दाने पे खाने वाले का नाम होता है। तो हर के देखिए, किसी के नसीब में गाय रहती तो किसी के नसीब में बछिया रहती। सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल। किसी के तो पशुपालक भाइयों देखिए एक गाय और सेल हुई है गोविंद राजपूत डेयरी फार्म से। तो गोविंद भैया गाय के बारे में बताइए, क्या भी आई है? इसने कल बच्चा दिया बल्ला में, बछड़ा भी आई है। बछड़ा भी आई है जी। बढ़िया ऑर्डर बनाई हुई है, बहुत सुंदर। अच्छा, गाय चौथा बियांत बच्चा किया? अभी पहले में बच्चा दिया बल्ला में। फर्स्ट बियांत? हाँ फर्स्ट भी आया। अरे वाह। ये दादा को दिया हमने। अच्छा, दूध क्या आ जाओ निकाल- भैया। क्या दूध निकालेगी लग? अरे आ जाओ, आप भी आ जाओ। भैया
हाँ दूध क्या वो करेगी? तो भैया से आंकड़ा लो कुछ, हाँ, हम तो बता के दूध नहीं देते ना। आप आइयो तो एक बार। चाचा आ जाओ चाचा। नमस्कार चाचा जी, नमस्कार नमस्कार। कहाँ से आए हैं आप? हम झींझे के पास बड़ा सुना था से अच्छा, तो पहली बार इनसे गाय ले रहे हैं? पहली बार ले रहे हैं। अच्छा, तो ठीक ठाक हैं गोविंद? यार वीडियो देखा करते थे इसलिए चले आए थे। अच्छा हमने देखेंगे जाके गोविंद की डेयरी। अच्छा, तो जो गैया दिए आप लिए हैं वो कैसी है गाय? गाय वो ठीक लगी। ठीक लगी? कितना दूध आपके अनुमान से कर देगी? और 13-14 तो देगी। 13-14 किलो। और कितना रुपया दिया इनको? उनको दिया है 58,000। 58,000 रुपया। गाय ठीक है? बछड़ा बियाई है कह रहे हैं, अगर बछड़ी बियाई होती तो गजब की होती। हाँ, बछड़ी बियाई होती तो गजब की रहती। फिलहाल गाय फर्स्ट बियांत में है और बढ़िया भी है। आप 2-4 बियांत रखो अपने घर पे तो बढ़िया रहेगा, कोई समस्या। नई गाय खरीदा आपने, बहुत बढ़िया किया। तो गोविंद भैया जी अब बताओ, 58,000 में आपने सेल किया है? जी, सबसे कम बजट की आज की गाय है। हाँ, वही इसीलिए हम पूछ रहे हैं, इसमें कुछ लिया कि नहीं लिया? अब लिया तो बलराम भैया, बाकी तो बात की बात। देखिए हाँ। बस वही है, दाल में नमक वाला। हाँ, चलिए बहुत बढ़िया। बगैर देखिए सभी लोग जानते, बगैर लिए कहाँ कोई देगा। कहाँ कोई देगा, तो लेकिन सफा बात आप नमक ही खा रहे हैं, इसीलिए लोगों का प्यार आपके प्रति काफी जी, बढ़ रहा है, काफी लोग जुड़ रहे हैं आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए, और ऐसे ही चलाए रखिए। तो पशुपालक भाइयों, गोविंद डेयरी फार्म पर आइए। तो पशुपालक मित्रों, देखिए एक गाय और सेल हुई है, तो सबसे पहले भैया से मिलाते हैं। नमस्कार भैया जी। नमस्कार भाई। कहाँ से आए आप? हमारे सरसौल से अच्छा, तो इनसे पहली बार गाय ले रहे हैं और ले गए थे? 3-4 बार लेके जा रहे हैं। इस बार जो हमारे रिश्तेदार को लेवा रहे हैं, अमौली जा रही है, क्या नाम? अच्छा, अमौली जा रही है। हाँ मतलब इसके पहले आप ले गए? हाँ हाँ, कई अच्छा, ले जो जा- ले गए वो कैसे निकली? बहुत अच्छी विश्वास पात्र आदमी है गोविंद। अच्छा, हाँ बढ़िया गाय देते हैं। हाँ हाँ। हाँ। कुछ लोग कहते हैं पैसा ज्यादा लेते हैं। अरे तो ये धंधा है, पैसा के काट रहा है। हाँ? अरे तो अब गाय के बारे में बताइए, कब बियाई, क्या बियाई है? ये बछवा भी आई है, पहला गाय है। हाँ, और मैंने संतुष्ट होकर के हाँ। गाय ली जा रही है। और कितने में लिया है? कहाँ पूछ रहे? फाइनल रेट कितना? 72,000 रुपये। 72,000 में। दूध कितना करेगी आप बताइए? 15 लीटर 14 लीटर की निगाह लेके जा रहे हैं। अच्छा, 14-15 की निकाल लेकर जा रहे हैं। बहुत बढ़िया अंदाज है आपका, और बिल्कुल करेगी भी। थन बहुत सुंदर बनाई हुई है, देख सकते हैं। ये देखिए मिल्क वेन पूरे थन में कैसे लगी है, और फर्स्ट बियाद की है। 2 दांत। 2 दांत की बछड़ी है, गजब। 2 दांत की बछड़ी, इतना अच्छी तैयारी। जो ब्रीड वाली गाय होती हैं, अच्छी गाय होती हैं, वही इतनी अच्छी तैयारी में आती हैं। सिर्फ खिलाई कम हुई है, तंदुरुस्त फुल नहीं है। हर किसान का अपना अपना एक खिलाने का तरीका होता है। और बस ठीक है, 2 ही दांत, 2 ही दांत। बहुत बढ़िया, बड़ी शांत स्वभाव की है बलराम भैया। अच्छी गाय है जी। इसका बच्चा यही है? हाँ ये है इसका बच्चा। देखिए बहुत बढ़िया गाय, और खरीदा है इन्होंने, अच्छी गाय है। तो ऐसी गाय लेने के लिए आइए गोविंद राजपूत डेयरी फार्म पर। तो देखिए एक गाय और सेल हुई है गोविंद राजपूत डेयरी फार्म से, साहिवाल में। पहला बच्चे भी है? बच्चे भी आई। अरे वाह, कब बच्चा किया भैया? अभी बच्चा दिया 1 घंटा पहले। 1 घंटा पहले। गाय साहिवाल में है, क्या दूध निकालेगी लगभग अनुमान? बात की जाए तो 10 किलो दूध। 10 किलो दूध आराम से कट जाएगी। ठीक है, तो किन्हें दिया? दादाजी को। अरे दादाजी नमस्कार, बढ़िया हैं? अच्छा अच्छा, तो गाय कैसी है? बढ़िया है? बढ़िया है। कितना दूध कर देगी आपके अनुमान से? हम तो जो है 14-15 तक का। 14-15 तक आपका अंदाज है कि कर जाएगी। अच्छा, कोई भी पशुपालक भाई एक बार गाय लेना चाहता तो एक बार गाय लेना चाहता है तब भी आए, न लेना चाहता है तब भी आए, ताकि आपको गाय की क्वालिटी, ब्रीड, नस्ल, दूध के बारे में, आपको थन के बारे में, उसकी क्वालिटी क्या रेट चल रहा है, क्या क्वालिटी चल रही है, उसकी जानकारी आपको जरूर मिले। तो दोस्तों, आप लोगों को हम एक से बढ़ के गाय लाते रहते हैं। बुधवार को भी आपको वीडियो हम दिखाएंगे, बलराम भैया के चैनल के माध्यम से भी हमारे पास 3 गाय हैं। बाकी बुधवार को फिर पूरी डेयरी का भरा हुआ वीडियो आपको शॉर्ट माध्यम के द्वारा दिखाएंगे। ठीक है, धन्यवाद भैया। तो इस तरह से पशुपालक भाइयों आप लोगों ने देखा और सुना, तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय जवान, जय किसान। फोटो भेज